सुन रहे हैं ये आवाज? वॉशिंग मशीन की झंकार या झटके की आवाज। ये कोई आम आवाज नहीं। आपकी मशीन मदद के लिए पुकार रही है। जब आपकी वॉशिंग मशीन हिलने लगती है या ज्यादा आवाज करती है तो इसका मतलब है कुछ पार्ट ढीले हैं। अगर आप इसे नजरअंदाज करते हैं तो छोटी दिक्कत बड़े खर्चे में बदल सकती है। ज्यादातर लोग तब तक इंतजार करते हैं जब तक मशीन पूरी तरह बंद ना हो जाए। पर सच्चाई ये है, जल्दी रिपेयर करवाने से पैसे बचते हैं, आपका लॉन्ड्री डे भी बच जाता है। तो अगर आपकी वॉशिंग मशीन ठीक से काम नहीं कर रही, देर मत कीजिए। अर्बन सर्विस कंपनी को आज ही कॉल कीजिए। 9219 349 170 पर। हमारे एक्सपर्ट्स आपके अप्लायंसेस को फिर से नए जैसा बना देंगे। अर्बन सर्विस कंपनी, भरोसेमंद सर्विस हर घर के लिए।